हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर अनबॉक्सिंग कॉस्मिक बाइट वेंट मैकेनिकल कीबोर्ड। तो इस कीबोर्ड को मेरे पास लगभग 10 डेज़ हो चुके हैं आए हुए, तो वीडियो थोड़ा लेट हो गई, इसलिए आई एम सॉरी। बातें तो होती रहेंगी बाद में, तो पहले कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। तो पहले डिब्बे पे नज़र मार लेते हैं ज़रा। तो ऊपर की साइड वेंट मैकेनिकल कीबोर्ड, रेनबो एलईडी विद ओटेम्यू रेड स्विचेस, ऑल की एंटी घोस्टिंग और नीचे कुछ फीचर्स मेंशन कर रखे हैं। अब देख लेते हैं पीछे डिब्बे के। तो पीछे भी कुछ खास नहीं, वही सब मेंशन कर रखा है। अब कर लेते हैं जल्दी से अनबॉक्सिंग अपने सस्ते कटर से। तो ये खुल गया डिब्बा और साइडों में प्रोटेक्शन के लिए थर्माकोल दे रखा है, और इस थैली के अंदर होगा हमारा कीबोर्ड। नीचे निकलती है एक यूज़र मैनुअल और ये एक की कैप पुलर। अब इसको साइड में रखते हैं। अब देख लेते हैं अपने कीबोर्ड को। तो दिखने में कुछ ऐसा कीबोर्ड है, और ये कोई ब्रेडेड वायर नहीं है, सिंपल रबड़ वायर है, लेकिन रबड़ की क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो कीज़ देख लेते हैं इसकी। यह है इसका की कैप पुलर, तो निकाल लेते हैं कैप। तो ये रेड स्विचेस वाला कीबोर्ड है। इसमें एक और ऑप्शन मिलता है ब्लू स्विचेस का। आप अपने हिसाब से ऑर्डर कर सकते हो, रेड या ब्लू, जो आपको अच्छा लगे। अब रेड स्विचेस का कीबोर्ड है, तो आवाज़ सुन लेते हैं स्विचेस की। और ये एक फुल साइज़ वाला कीबोर्ड है। इसमें 104 कीज़ हैं, और कॉस्मिक बाइट कहता है इसकी की लाइफ 50 मिलियन ऑपरेशन पर की है इसकी। मतलब समझ रहे हो ना, ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी लेकिन लाइफ ख़त्म नहीं होगी कीज़ की। तो अब बात कर लेते हैं इसकी लाइटों की। तो इसमें रेनबो एलईडी है, कोई आरजीबी एलईडी नहीं है, तो सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं मिलेगा इसमें। जो कुछ होगा कीबोर्ड से ही होगा। और इसमें हमें 8 गेमिंग मोड्स मिलते हैं, तो पहले उन्हें ही देख लेते हैं फिर। तो FN+1 दबाने पे ये लाइट्स ऑन हो जाएंगी, और FN+2 दबाने पे ये ऑन हो जाएंगी, और FN+3 पे ये हो जाएंगी, FN+4, FN+5, FN+6, FN+7 और FN+8 पे ये वाली हो जाएंगी। और इसमें आप अपनी कस्टम एलईडी भी रिकॉर्ड कर सकते हो। उसके लिए आपको FN+9 दबाना है, फिर FN+N दबाना है, फिर आपको जो एलईडी ऑन रखनी है उन्हें प्रेस करना है, फिर आपको दोबारा से FN+N दबा देना है। फिर आपको FN+0 दबाना है, फिर आपको जो एलईडी ऑन रखनी है सेकंड वाले में आपको वो प्रेस करनी है। फिर आपको दबाना है FN+N दोबारा से, फिर FN+9 दबाओगे तो वाली एलईडी ऑन हो जाएंगी, FN+0 दबाओगे तो वाली एलईडी ऑन हो जाएंगी। और इसमें 20 बैकलाइट्स इफेक्ट है डिफरेंट। तो FN+INS हम एक बार दबाएंगे तो ये वाला इफेक्ट आएगा, फिर हम दोबारा से FN+INS दबाएंगे तो ये वाला इफेक्ट आएगा, फिर FN+INS दोबारा दबाएंगे फिर से ये इफेक्ट आएगा, और अब FN+INS दबाएंगे तो बैकलाइट इफेक्ट ये वाला ख़त्म हो गया, मतलब ऑफ हो गया। और अब FN+ होम दबाते हैं पहली बार, तो इसमें हमें ये वाला इफेक्ट मिलता है पहली बार में। और FN+ होम सेकंड टाइम में ये वाला इफेक्ट मिलता है, और FN+ होम थर्ड टाइम में ये वाला इफेक्ट मिलता है, और FN+ होम फोर्थ टाइम में ये वाला इफेक्ट मिलता है। और अब दबाते हैं FN+ पेज अप, तो इसमें ये वाला इफेक्ट मिलता है फर्स्ट टाइम में, और FN+ पेज अप सेकंड टाइम में दबाएंगे तो हमें ये वाला इफेक्ट मिलेगा। FN+ पेज अप थर्ड दबाएंगे, मतलब तीसरी बार दबाएंगे तो ये वाला इफेक्ट मिलेगा।
और FN प्लस पे जब फिर से दबाते हैं चौथी टाइम, फिर हमें ये वाला इफेक्ट मिलता है। और अब दबाते हैं हम FN प्लस डेल, पहली बार में तो ये वाला इफेक्ट मिलता है। FN प्लस डेल हम दबाते हैं दूसरी बार तो ये वाला इफेक्ट मिलता है। FN प्लस डेल तीसरी बार दबाएंगे तो ये वाला इफेक्ट मिलेगा। और FN प्लस डेल दबाएंगे चौथी बार तो हमें ये वाला मिलता है इफेक्ट। और FN प्लस पेज डाउन दबाएंगे तो हमें वाला मिलेगा इफेक्ट। FN प्लस पेज डाउन दूसरी बार दबाने पे ये वाला इफेक्ट मिलता है। और FN प्लस पेज डाउन तीसरी बार दबाने पे ये वाला इफेक्ट मिलता है। और FN प्लस पेज डाउन दबाने पे ये वाला इफेक्ट मिलता है लास्ट बार, मतलब चौथी बार। और ये हमारा लास्ट इफेक्ट। और अगर आप FN प्लस अप दबाओगे तो ब्राइटनेस अप होगी इसकी, और FN प्लस डाउन दबाओगे तो ब्राइटनेस डाउन होगी। और FN प्लस राइट दबाने पे इसकी मतलब बैकलिट की स्पीड जो है वो ज़्यादा होगी, और लेफ़्ट दबाने पे कम होगी। और FN प्लस स्क्रॉल लॉक प्रेस करने से इसकी एंटी घोस्टिंग ऑन हो जाती है। तो यह इसका एंटी घोस्टिंग टेस्ट। एक साथ मल्टीपल कीज़ इसकी प्रेस हो रही है, जितनी मैं कर पा रहा हूँ उतना कर रहा हूँ। और वैसे ऑल कीज़ इसकी प्रेस हो सकती हैं एक ही टाइम। तो जल्दी से वीडियो को कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी। और अगर आप इसलिए कीबोर्ड लेना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से परचेस कर लेना, तो उससे थोड़ा चैनल को भी सपोर्ट मिलेगा। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।